नमस्कार, आप देख रहे हैं हिंदी खबर डिजिटल और आपके साथ मैं चेष्टा नागर। आज हम बात करेंगे कानपुर के एक रेस्टोरेंट पर हुए बड़ी कार्रवाई की। कानपुर के कितवाई नगर में स्थित मामा भांजा रेस्टोरेंट पर नगर निगम ने बुलडोजर चला दिया है। वजह वेज बिरयानी में नॉनवेज परोसने पर अवैध कब्जा। आखिर ये मामला क्या है और क्या वजह रही कि रेस्टोरेंट को इस तरह की कार्रवाई का सामना करना पड़ा, आइए जानते हैं इस वीडियो के अंदर हम। कानपुर का मामा भांजा रेस्टोरेंट, जो हमेशा से लोगों के बीच अपनी स्पेशल बिरयानी और कबाब के लिए मशहूर रहा है, अब विवादों में आ गया है। 26 सितंबर को बजरंग दल ने आरोप लगाया कि इस रेस्टोरेंट में पहचान छिपाकर नॉनवेज परोसा जा रहा है। खासतौर पर वेज बिरयानी में नॉनवेज मिलने का दावा किया गया है। रेस्टोरेंट का मालिक मुबीन अहमद हिंदू नाम का इस्तेमाल कर ग्राहकों को धोखा दे रहा था। जब ये मामला सामने आया तो बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने कितवाई नगर पुलिस थाने में इसकी शिकायत की। साथ ही मुख्यमंत्री पोर्टल पर भी मामला दर्ज कराया गया। बजरंग दल के प्रमुख विशाल ने आरोप लगाया कि मुबीन अहमद ने अपनी पहचान छिपाकर लोगों को धोखा दिया है और थाने में धोखाधड़ी की है। जैसे ही ये खबर फैली, कानपुर नगर निगम और फूड डिपार्टमेंट हरकत में आ गई। फूड डिपार्टमेंट की टीम ने रेस्टोरेंट से खाने पीने के सामान के सैंपल लिए ताकि इसकी जांच की जा सके। वहीं नगर निगम ने भी रेस्टोरेंट पर अवैध कब्जे का मामला दर्ज किया और शुक्रवार को बुलडोजर कार्रवाई की। नगर निगम के अधिकारियों का कहना है कि मुबीन अहमद ने रेस्टोरेंट के बाहर अवैध रूप से जगह घेरी हुई थी, जो कि कानून का उल्लंघन है। इसी अवैध कब्जे के कारण रेस्टोरेंट पर बुलडोजर चलाया गया। इस कार्रवाई के बाद रेस्टोरेंट के बाहर की भीड़ भी अब काफी कम हो गई है। लोग डर और आक्रोश में हैं, खासतौर पर उन ग्राहकों ने जो जहां वेज फूड खाना चाहते थे। फिलहाल फूड डिपार्टमेंट की रिपोर्ट के इंतजार किया जा रहा है ताकि ये पुष्टि हो सके कि वाकई वेज फूड में नॉनवेज मिलाया गया था या नहीं। इस बीच बजरंग दल के कार्यकर्ता इस कार्रवाई से बेहद संतुष्ट हैं। उनका कहना है कि जहां भी ऐसी शिकायतें मिलती हैं, वे तुरंत एक्शन लेते हैं और प्रशासन को सूचित करते हैं। बजरंग दल के इस कदम को कानपुर के कुछ लोग सही ठहरा रहे हैं, जबकि कुछ का मानना है कि ऐसी कार्रवाइयों से पहले पूरी जांच होनी चाहिए थी। उत्तर प्रदेश सरकार भी अब खाने पीने के सामानों में हो रही मिलावट को लेकर सख्त हो रही है। राज्य सरकार ने साफ किया कि किसी भी रेस्टोरेंट में या ढाबे में इस तरह की धोखाधड़ी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अधिकारियों का कहना है कि ऐसे मामलों में दोषी पाए जाने वाले रेस्टोरेंट पर कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए। ये थी कानपुर की मामा भांजे रेस्टोरेंट की कहानी, जहां वेज बिरयानी में नॉनवेज परोसे जाने का आरोप लगा है और अवैध कब्जे पे चलते बुलडोजर की कार्रवाई भी हुई। अब देखना होगा कि जांच के नतीजे क्या आते हैं और इस पे पूरे मामले का अंजाम क्या होगा। आपको क्या लगता है कि ऐसा मामले में पहले जांच होनी चाहिए या तुरंत कार्रवाई? कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें जरूर बताएं। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस जानकारी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को शेयर जरूर करें। और ऐसी तमाम खबरों के लिए आप लोग देखते रहें हिंदी खबर डिजिटल के साथ। धन्यवाद।